हेलो दोस्तों, मेरा नाम दीवा है। मेरे पॉपकॉर्न टीवी चैनल में आपका स्वागत है। आज है सोमवार। सोमवार माने मंडे। तो आज की क्लास है हमारी हिंदी की क्लास। हिंदी की क्लास में आज हम सीखेंगे बिना मात्रा वाले 3 अक्षर वाले शब्द। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। कमल कमल, नमन नमन नमन, खटक खटक, नगर नगर, गमन गमन, रमन रमन, पलक पलक, पकड़ पकड़, गजक गजक, झटक झटक, रतन रतन, पवन पवन, लटक लटक, अकल अकल, झलक झलक, फसल फसल, गगन गगन, मटक मटक, मगन मगन, तलब तलब, वतन वतन, शकल शकल, नकल नकल, डगर डगर, रवर रवर, रजक रजक, वजन वजन, नयन नयन, चंचल चंचल, चमक चमक, कपट कपट, अटक अटक, फलक फलक, शरम शरम, धरम धरम, बतख बतख, दमन दमन, चमन चमन, मदन मदन, भजन भजन, बदन बदन, पहन पहन, सहन सहन, सदन सदन, उधर उधर, फटक फटक, शहर शहर, कमर कमर, सरल सरल, हवन हवन, इधर इधर, गजब गजब।